एक शेर पढ़ता हूँ कि हर हर्फ का अंदाज बदल रखा है। राज साहब की याद में पढ़ रहा हूँ, हर हर्फ का अंदाज बदल रखा है, हमने आज से तेरा नाम गजल रखा है। ये मेरी नहीं है राज साहब की, हर हर्फ का अंदाज बदल रखा है, हमने आज से तेरा नाम गजल रखा है। और शाहों की मोहब्बत का भरम तोड़ दिया मैंने, और शाहों की मोहब्बत का भरम तोड़ दिया मैंने, मेरे कमरे में भी एक ताजमहल रखा है। देखिए, दिल्ली में दूसरी बार है, मैं कैलकटा से आया हूँ, और जिस भी शहर में मैं गया हूँ उसने मुझे अपनाया है, बहुत प्यार दिया है, चाहे वो लखनऊ हो, इंदौर हो, हैदराबाद या बॉम्बे। और ये दिल्ली में आप सबके लिए कुछ ओरिजिनल पीसेस पढ़ूंगा, तो मैं यहीं से आगे पढ़ता हूँ क्योंकि आपने बोल दिया है कि कूल है, तो मैं मोहब्बत पर जनरली पढ़ता नहीं। मैंने लिखा था किसी रोज के नफरत मोहब्बत मुकद्दर, ये नफरत मोहब्बत मुकद्दर जीने का हर बहाना अच्छा लगता है। शेर पढ़ रहा हूँ, नफरत मोहब्बत मुकद्दर जीने का हर बहाना अच्छा लगता है, मैं रहता हूँ जमाने में लेकिन मुझे मेरे अंदर एक जमाना अच्छा लगता है। मैं रहता हूँ जमाने में लेकिन मुझे मेरे अंदर ये जमाना अच्छा लगता है, और ये नए महल की चमक मुझे अंधा ना कर दे। ये बात आप तक पहुंचे तो मुझे बताइएगा, ये नए महल की चमक मुझे अंधा ना कर दे, मुझे दोस्त और आशियाना पुराना अच्छा लगता है। और अब पढ़ता हूँ जो पढ़ने आया हूँ, कि मेरे किसी रोज लोगों ने कहा मोहब्बत पर, कुछ लोगों ने नहीं भी लिखने के लिए कहा, और मैं आपको ट्रांजिशन बताता हूँ इन चार लाइनों से। मैंने किसी रोज लिखा था कि मोहब्बत के अंधेरों से मुझे दूर रखना गालिब, मैंने महफिलें जला दी उसे रोशन देखने के लिए। और पर अब पढ़ता हूँ कि राहत साहब का शेर है, कि आग के पास मोम को लाकर देखूं, ये आग के पास मोम को लाकर देखूं, हो इजाजत तो तुझे हाथ लगा कर देखूं। मैंने वादा करा था कि ओरिजिनल पीस पढ़ूंगा, उस पर आते हैं। और शेर पढ़ रहा हूँ कि सांसों पे दस्तखत करके रूह पर दाग लगा दिया, शेर पढ़ रहा हूँ कि सांसों पे दस्तखत करके रूह पर दाग लगा दिया, तितलियों को पसंद है फूलों की खुशबू, हमने भी एक बाग लगा दिया। सांसों पे दस्तखत करके रूह पर दाग लगा दिया, तितलियों को पसंद है फूलों की खुशबू, हमने भी एक बाग लगा दिया। और बिखरे हुए पत्तों की तरह इकट्ठा कर रही थी मुझे, बिखरे हुए पत्तों की तरह इकट्ठा कर रही थी मुझे, पहले प्यार से समेटा और फिर आग लगा दिया। देखो, हॉर्न्स भी नहीं ग्रो करने देने, इंग्लिश में भी कुछ कुछ बोल देता हूँ क्योंकि कुछ लोग ऐसा भी नहीं करना कि सर पर नहीं चढ़ा देना, तो उसी के बीच एक शेर एकदम बिल्कुल सही बैठता है, कि किसने दस्तक दी दिल पर कौन है, या किसने दस्तक दी दिल पर कौन है, आप तो अंदर है बाहर कौन। तो इसमें बराबर बैठता है। और पढ़ता हूँ कि जो सीख मिली है उसे पढ़ता हूँ, कि बेवफा चांद से दूर कहीं जुगनू में घर नजर आता है, बेवफा चांद से दूर कहीं एक जुगनू में घर नजर आता है, जहरीले जाम को भी ये मेरा प्यार अमर नजर आता है, जहरीले जाम को भी ये मेरा प्यार अमर नजर आता है। और इल्तिजा थी कि मोहल्ले में बसेरा होगा गालिब, और इल्तिजा थी कि मोहल्ले में बसेरा होगा गालिब, इबादत है कि उसमें सारा शहर नजर आता है, इबादत है कि उसमें सारा शहर नजर आता है। और मैं आता हूँ जब भी तो मम्मी और पापा के लिए भी कुछ पढ़ लेता हूँ, बिकॉज क्लिप चली जाती, उनका सॉर्टेड हो जाता है, उन्हें अच्छा लगता है। मैं दो शेर पढ़ूंगा और फिर यही समाप्त करेंगे इसको। मैं वादा करता हूँ तुम्हें मजा आएगा। और नकाब पढ़ रहा हूँ, कि नकाब हटते ही हर फितरत बहाना हो गया, नकाब हटते ही हर फितरत बहाना हो गया, नई दौलत मिली गालिब पिता पुराना हो गया। नकाब हटते ही हर फितरत बहाना हो गया, नई दौलत मिली गालिब पिता पुराना हो गया, और ये जो दर बदर घूम रहे हैं मोहब्बत से ठोकर खाए कूल, अब बताता हूँ कूल, और ये जो दर बदर घूम रहे हैं मोहब्बत से ठोकर खाए, माँ की गोद में सर रखे उन्हें जमाना हो गया।
देख लो मम्मी का सॉर्टेड और दर दर बदर घूम रहे हैं, मोहब्बत से ठोकर खाए, माँ के गोद में सर रखे उन्हें, जमाना हो गया। और ये अंतिम शेर पढ़ रहा हूँ कि इतना मशहूर न करे खुदा कि बदनाम हो जाऊं, इतना मशहूर न करे खुदा कि बदनाम हो जाऊं, पिता जमीर है मेरी उन पर इल्जाम हो जाऊं, इतना मशहूर न करे खुदा कि बदनाम हो जाऊं, पिता जमीर है मेरी उन पर इल्जाम हो जाऊं, और परिवार है मैं ये मेरा कोई व्यापार तो नहीं, और परिवार है ये मेरा कोई व्यापार तो नहीं, मौत मुक्तसर हो इसके पहले की नीलाम हो जाऊं।